Now, today's actually focus is on canvas. So we'll move for the canvas, what exactly it is. So before that, moving into this, we need to know the details of why it has been used. So see, we'll have some most important thing that whenever you want to display something, you have to use the graphics. Yes or no? So graphics in HTML, graphics in HTML, we call it as HTML5. We specially talk about graphics in HTML5. It has been done in two ways. One with the help of Canvas. This is what we call as Java-based, JavaScript-based animation, what we call as graphics. And one second type, which we will be learning into this chapter, that is SVG. And that is based on XML based. It is XML based. So only two ways you can use this graphics. Now, for what purpose we are using graphics? Graphics is used for doing two-dimensional 2D and 3D effects. So for the purpose of 2D and 3D effects, we are using this, what do you call as a graphics in HTML. So two ways, and out of which today's focus will be on what you call as an on canvas. So canvas is, we basically say that it is a 3D effect. You can generate a 3D effect, but whenever you are using this, you have to keep in mind that you have to use one special function, that is get element by ID. So you have to use this method most of the times. This is most important method, so that's why I'm putting into a very important part, that is get element by ID. So this is a function, and whatever ID it is, that it is here, it has been specified into this bracket. So I'm just giving access any name. So this is the most important method whenever you are moving into what you call as a canvas. So this is some methods, because we are saying that it is JavaScript based, and this is one of the method of JavaScript. So that will be helping us to create some wonderful anim what you call as a two-dimensional or three-dimensional diagrams on your screen. Now, what all things you can use or you can create into this is very simple. You can plot boxes, you can create circles, you can draw a character, you can add an image also. So you can add image also. So this type of features is allowed. At the runtime, you can do these operations in your canvas pad. So this is most important. Now, where exactly it has been used? Nowadays, what is the usage of this type of what you call as a canvas in real life scenario? So we'll go for some most important things that is required or that has been generated taking the help of this canvas attribute. So people are using graphs and chart nowadays. Various website you will be finding that there are some graphs and there are some chart. So what that type of features is displayed on HTML with the help of your canvas. Second important thing, that you can have an animation also. Animations can be drawn with the help of this canvas. Third thing is that online games, that type of feature of 2D and 3D can be applied over using this canvas. Fourth important thing is that you can go for diagrams also. So run times diagrams can be drawn with the help of this canvas. Videos and photo gallery. Runtime photo galleries can be drawn, can be fetched with the help of this, what you call as a canvas. So these are the what we call as a usage. Whenever you are using this, you should know how, for what purpose we can use this canvas in your real life scenarios. So fifth one. Sixth one, I'll need to specify that it is for using a special image effect. For special image effect you want to use, you can use this canvas. Seventh most important thing is that you can use for drawing applications. So various applications, that is drawing applications are there, and that application use a canvas. And most important, that last one I want to specify, that is a user interface enhancement. So due to this,
what we call the screen will look very excellent. Okay, so these are the basic reason why we are using Canvas in real life scenario. Keep in mind, Canvas is taking help of a scripting language called as JavaScript, whereas SVG is same way, it is for the purpose of graphics in HTML5, but it is taking the help of some technology called as XML. So it is XML based, whereas Canvas is JavaScript based. And whenever we are saying that is JavaScript based, we should know the name of some functions when as and when required. So out of which, this is one of the most important methods from which you can identify, you can plot exactly where you want to do some operations. So get element by ID is one of the functions that will be identifying specific ID location on your document. So on that specific location, your animation effect or 2D or 3D effects can be displayed or generated. Is it clear to everybody? Yes or no? Yes, sir. Sure. Okay, shall we move further now? Are you clear with this eight basic usage, why we are using this into your HTML file? Yes or no? Yes or no? So that I will move further. I want your reply. Yes, sir. Rest student. अक्षय Yes, देवयानी sir. ओके Yes, तो आप जब sir. तक तो खाने बोलेंगे आगे नहीं अश्विनी दीपाली ओके Yes, sir. रोहन Yes, sir. शबनम ओके ऑल Yes, ऑल sir. नो सो द विल मूव फर्दर ओके विल मूव फर्दर नाउ नाउ दिस बेसिक थिंग्स वेन एवर वी आर यूजिंग रेडीमेड थिंग्स आर रिक्वायर्ड सो हमें कुछ चीजें हमें अभी डायरेक्ट हैफ़ाज़र्डली कैनवास को यूज करना पॉसिबल नहीं सो हमें कुछ चीजें समझना बहुत जरूरी है सो वील गो इन टू डिटेल स्लो बाय स्लो हाउ इट इज बीन यूज सो हाउ इट इज इम्प्लीमेंटेड दैट इज वन मोर इम्पोर्टेंट थिंग सो आई एम मूविंग दिस सो वी विल बी यूजिंग अ टैग कॉल्ड एज एन कैनवास हम ये नाम का टैग यूज करेंगे एंड वेन एवर यू आर यूजिंग दिस कैनवास इट इज डबल एंडेड ध्यान में रखा इट इज डबल एंडेड So canvas is double-ended tag. So this is what we call as a syntax. This is what you call as a syntax of using canvas. Okay. Now there are ready-made attributes. So these are the syntax and attributes you should know. So these are the most important thing that you have to keep in mind. The attribute number one I need to specify that is height. Attributes name are always written in lowercase. Dhyan mein rakhna attributes are always written in lowercase. So height can be specified. Second one, I don't need to specify that is weight. And these two are called as local weight. These two are called as, main yahan par thoda sa add kar deta. This is called as local attributes. These two are called as local attributes. Okay, ye do local attributes hai. Aur dusra ek hota hai, that is dynamic attributes. Dynamic attributes. तो डायनेमिक एट्रीब्यूट्स में हम अभी बात करेंगे तो दिस इज थर्ड एट्रीब्यूट दैट इज आईडी ये रन टाइम में आप उसको चेंज कर सकते फोर्थ वन इज क्लास एंड फिफ्थ वन इज योर स्टाइल स्टाइल शीट अगर आपको देना है तो यू हैव टू यूज दिस एट्रीब्यूट कॉल्ड स्टाइल ओके इज इट क्लियर टू एवरीबडी यस यस और नो यस सर Okay, local attributes and dynamic attributes are used for the purpose of showing something on a screen. So this is what is most important. Now we will be going for drawing one simple example. So I just have written some code. So not wasting your time. So I'm just copying it and we'll moving it into a new file and I'm pasting over here. Now see what I have done here is that I have not saved up till now. So we have written this doc type, a HTML head, and some style sheet I have written for the purpose of body. So I want to give some background margin and padding, what you call as attributes for your whole body. And into this body, I have created a canvas. I have created a canvas whose ID is my canvas. Okay. And width is some 578 centimeter, height is 200. So this already we have specified here. These are the two attributes we have used. So this is local attributes. Height and width. This is required for the purpose of showing here. So two attributes and one dynamic attribute from this ID. A dynamic attribute of ID. This I have used. So canvas is with three attributes.
ID and width and height. So this I have written, and here it is pin closed, nothing else apart from this. Okay, so I'm just cutting this part now and I will be saving this, Control S save. And I will be saving into HTML5, so I will say canvas demo dot html. Okay, so I'm saving it, canvas demo dot html, and see nothing is there, only a tag, and into this ID and width and height. So that's it, very simple. And now I will be showing, going for executing this on Chrome. I will identify a small box will be there, that is ready, that platform is ready for see, it is not showing anything. I'm zooming in, zooming out. Now this is for the purpose of displaying it. Now I have written something into JavaScript. Now what is this? You don't think about this, but the function which I have told you, that is get element by ID, and the ID is my canvas. If you don't use this, this will never appear. Okay. And one more function, that is get context. So we will be going into detail that about that. Whenever you are moving with the canvas, you should know two things. That is get element by ID and get context. Then only the canvas object will be available on the screen. And now here I am using some readyvent function for the purpose of drawing some lines on this, and I am saving it. We will be going into detail what exactly the begin path is, what exactly the move to is. We will be going, but for the purpose of demonstration, we have specified that a canvas tag is written, and into this we two variables are been declared with the help of script. Okay, and now I am moving for running this one. So I'm refreshing this page. So you see the box was here. One thing I want to make some changes over here. So I will say background color cyan. So you see this line is been specified. Okay, now the line has been drawn, how it has been drawn, everything will be going into detail, but graphics is required for this purpose. So if you want to make this width more, so I'm specifying at 300 by 200 size of canvas. So see, the canvas will be of 300 and 200, though the length is more, but still it will be occupying. If I'm saying 100 by 200 is the width of canvas, I'm refreshing it, so it is very small, it is not visible to anybody. So you will see the canvas will be helping us to get everything. So 300 I'm saying, and now I can use the some style over here. So style is equal to, I will be saying background color colon orange, O-R-A-N-G. Let us see what is happening over here. So see, this is a canvas specified, this is a location of canvas. It is starting from left part and it is moving up to here. And this is nothing but a canvas. If I want to increase the length, so I will say 500 size of the canvas. And this is exactly the size of a canvas, and which is hidden or which is a part of this document. Okay. So is it clear to you that how we will be using this canvas? Now here I am removing this one for the purpose for you to understand in detail what exactly is canvas. So I have just declare an element called as a canvas, and here I have used this dynamic attribute style, a dynamic attribute ID, width and height, that is local attribute, and nothing here in this canvas. It is opening and closing, and that's refreshing. Now you will see only canvas window is displayed. So this tag will be specifying an exact width and height that will be allocated for the purpose of canvas to be represented. Now where it is, we have not specified up till now. So directly we have used it, and we will be moving towards the examples of canvas for drawing some circles and all those things. But till then, before that, we need to understand some most important things about this canvas. So whenever you are writing something, dhyan mein rakhna hai, first step you have to keep in mind that you have to use a canvas tag with some ID, with some width, height. So this is the most important thing that you have to keep in mind.
Step number two is that second step I have to step specify STEP that you have to write a code into JavaScript. So script you have to write for Java because JavaScript is the only thing that you will be specifying. So whenever you are writing a script, so it should be written in such a way. So I am writing directly. So script you can put anywhere in your document, anywhere. Just here I have put it here into this what you call as into this part. So you can put here also, you can put in a head part also. So मैं इसको कट करता हूँ और मैं यहाँ पर हेड स्टाइल के बाद में डाल देता हूँ. तो यहाँ पर भी आप डाल सकते हैं विद इन योर हेड और यू कैन पुट इट इन टू बॉडी ऑल्सो. नो इश्यू अबाउट दैट बिकॉज इट इज अ पार्ट ऑफ योर स्क्रिप्ट. ओके, सो स्क्रिप्टिंग इज वन मोर इम्पोर्टेंट थिंग. नाउ वट हाउ टू राइट अ स्क्रिप्ट. सो सी वी विल बी राइटिंग अ स्क्रिप्ट. सो Always make a habit. So here I have just done a very simple thing, but actually exactly when the developer is moving, he have to write like this. A type is equal to into double quote that is text slash JavaScript. So this will be helping us that which type of scripting language it should be there. And you have to stop the script also at the end. So script need to be started and need to be end. So there one most important thing. Now whenever you are specifying here in this example, I have given the name called as a my canvas. Same way, you have to declare a variable. So in JavaScript, declaration of variable is cannot be done with integer, float, double. You have to use only a generic type of variable that is var. और ये वेरिएबल आप बताएंगे इसके अंदर आपको क्या डालना है. इसमें अगर अंदर स्ट्रिंग डालना है, नंबर डालना है, इंटीजर, इट इंडिविजुअली विल बी अंडरस्टैंडिंग कि ये एग्जैक्टली उसकी डेटा टाइप क्या है. तो आपको दिक्कत टेंशन लेने की जरूरत नहीं कि इसका डेटा टाइप क्या है, उसकी साइज क्या है, कुछ नहीं. आपको सिर्फ वेर बोलना है. वेर मतलब वेरिएबल. एंड यहाँ पर आपको आपका कैनवस नाम का एक ऑब्जेक्ट, एक वेरिएबल बनाना है. आई दिस इज द नेम ऑफ दिस वेरिएबल वेर टाइप और इसका नाम है कैनवस. तो हमने इसको नाम दिया है. और ध्यान में रखना है हमेशा यू हैव टू यूज डॉक्यूमेंट डॉट गेट एलिमेंट बाय आईडी. आईडी आप रेडीमेड यूज करते हो यहाँ पर. एंड यू गिव सम नेम. और कौन सा नाम देना है आपको यहाँ पर, जैसे मैंने यहाँ एग्जाम्पल में बताया कि जैसे मैंने यहाँ पर दिया है आईडी इज इक्वल टू माई कैनवास. जो आईडी में आपने नाम दिया है वही नाम इसके अंदर चाहिए. तभी जाके ये दोनों लिंक हो जाएंगे. यानी देखो ये लिंक हो जाएंगे यानी इस लोकेशन में ये मुझे लाइन ड्रॉ करनी है तो उसी लोकेशन में हो जाएंगी. सो दैट इज वाई. सो आईडी ऑफ दैट कैनवास विल बी रेफर्ड यर इन टेकिंग द हेल्प ऑफ डॉक्यूमेंट दैट इज डॉम ऑब्जेक्ट विद अ फंक्शन कॉल्ड एज गेट एलिमेंट बाय आईडी. तो ये इस लोकेशन को आइडेंटिफाई करेगा. और आईडी अगर हमने बोल दिया ये मतलब क्या, ये यूनिक रहेगा. यानी आप उसका नाम का फिर से यूज नहीं कर सकते इन एचटीएमएल डॉक्यूमेंट. एक बार आपने उसको आईडी बोल दिया तो वो नाम स्पेसिफाई हो जाता है, वो आप उसको रीयूज नहीं कर सकते. रीयूज मतलब क्या, री उसको और एक बार, मैं मुझे लग रहा है कि और एक कैनवास बनाना है तो मैं ऐसा करने के बाद इट विल नेवर वर्क. इट विल नेवर वर्क यानी मैंने दूसरा बना दिया उसका नाम भी वही रखा, ये अलाउड नहीं है. ओके, सो आईडीज आर ऑलवेज यूनिक. सो उसको चेंज करना है तो आप यू पुट लाइक दिस कैनवास वन, वो चलेगा. यूनिकनेस रिप्रेजेंट करता है आईडी. सो विद टेकिंग द हेल्प ऑफ दिस आईडी आई विल बी रेफरिंग दिस वेरिएबल इनटू अ कैनवास. तो ये सबसे पहली चीज आपको ध्यान में रखना है कि हमें उसको कैसे रेफर करना है. तो हम एक कोट में लिखेंगे वॉट एवर आईडी इट इज बिन, यहाँ पर जो आपने आईडी दिया वही आईडी को हम यहाँ पर रेफर करेंगे. नाउ सेकेंड, अगर आपने रेफर करने के बाद करना क्या है, यू हैव टू मेक दैट आई डी रेडी फॉर एनिमेशन. सो हॉर एक वेरिएबल हो जाएगा दैट इज वेरिएबल दैट VAR और मैं यहाँ पर उसको एग्जैक्ट नाम देता हूँ दैट इज कंटेक्स्ट CTX कंटेक्स्ट. एंड व्हाट इज दैट, इट इज नथिंग बट ये ऑब्जेक्ट जो आपने वेरिएबल यूआई है उसको आपको पेस्ट करना है डॉट डॉट. एंड दिस इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट दैट इज अ गेट गेट कंटेक्स्ट. एंड कंटेक्स्ट कैसा चाहिए आपको, आप यहाँ पर आपको बताना पड़ेगा सिंगल कोट में. तो आपको 2D इफेक्ट चाहिए तो यू हैव टू राइट इट एज 2 डायमेंशनल 2D. तो सेम थिंग वी हैव रिटन हियर, सी दिस एंड यू हैव रिटन इनटू अ सिंगल कोट. इज इट क्लियर टू एवरीबॉडी. तो हमने क्या करना है, अभी ये वेरिएबल मेरा रेडी, ये मेरा वेरिएबल रेडी है. अभी इसके साथ मैं कुछ भी कर सकता हूँ. कौन सा, ये ऑब्जेक्ट के साथ, ये वेरिएबल जो है उसके साथ. अब देखना है ये कैनवस नाम का जो वेरिएबल है इट इज इंटरलिंक विद गेट कंटेक्स्ट एंड इट इज क्रिएटिंग अनदर वेरिएबल कॉल्ड एज कंटेक्स्ट. एंड दिस कंटेक्स्ट विल बी गिवन कलर, लाइंस कैन बी ड्रॉन, स्ट्रोक्स, टेक्स्ट कंटेंट्स कैन बी एडेड.
everything will be done on this context, then only it will be visible to everybody. Is it clear to everybody? ये दो लाइन का कोड सबसे इंपॉर्टेंट है एज फार एज HTML with a canvas is concerned. Is it clear to everybody? Yes or no? Yes, sir. Yes or no? Yes, sir. Okay. Yes, sir. This is yes, sir. This is step number two. Step number one, मैंने क्या बोल दिया? Canvas करना है. Canvas को ID देना है, width देना, height देना है. Second important thing, आपको script लिखना है. Script कहाँ पर भी लिख सकते हैं. Script opening and closing is required. तो script के अंदर जो भी आप लिखेंगे, तो उसके अंदर जो लिखेंगे, तो उसके पहले सबसे important चीज होती है कि आपको ये करना है. एक variable declare करना है. That will be referring that canvas. And second one, उसका object को and use variable को आपको use करना है 2 dimensional या 3 dimensional के लिए. तो उसका आपको object बनाना पड़ेगा by taking the help of this function called as a get context. So these are the two important things as far as HTML is concerned. So same thing I have written over here. HTML canvas tag is used to draw graphics on the fly via scripting. Majorly you are using JavaScript for that purpose. However, the canvas elements has no drawing abilities on its own. वो खुद कुछ नहीं कर सकता, उसके लिए जावास्क्रिप्ट बहुत जरूरी है. इट इज ओनली अ कंटेनर फॉर ग्राफिक्स. ध्यान में रखना, ये जो कैनवास का हम यूज कर रहे हैं, ये सिर्फ कंटेनर है. दिस इज नथिंग एल्स अपार्ट फ्रॉम दैट. इट इज जस्ट अ कंटेनर फॉर द पर्पज ऑफ ग्राफिक्स. ये खुद कुछ नहीं करने वाला. जो करने वाला है इसके अंदर, दैट विल बी नथिंग बट योर जावास्क्रिप्ट. तो हमें जावास्क्रिप्ट आना बहुत जरूरी है अगर हमें कैनवास में काम करना. You must use a script to actually draw the graphics. This में ध्यान में रखना है. Now मैंने जैसे बोला कि ये function बहुत important है. The name of the function is get context method returns the object that provides a method and properties for drawing on the canvas. So this is the most important function that will be helping us to draw something on this, what you call as on your canvas board. This reference will cover the properties and methods of the get context. That is, we have to write a 2D object and that can be used to draw text, lines, boxes, circles, and any many more. So you can do draw anything with the help of this function called as a get context. Is it clear to everybody now? Yes or no? Yes, sir. Okay. Now, color, styles, and shadows. Now you make a habit of writing something. So these are the as we will be using this for the purpose of drawing. So fill style function, see these are the function. So I think in this example we have used this. Okay, begin path we have used, so we are using into line length, so no problem about that. But keep in mind that we will be using this function. So fill style is a function. This is nothing but a shadow property. Directly we will be using this property for the purpose of color, styling, and shadow. The fill style will set and return the color, gradients, or pattern used to fill the drawing. So this will be filling with the help of colors, with the help of gradients in your canvas. Stroke style, which will be returning a color, gradients, or pattern used for the stroke. So filling color and stroke style, these are the two types of style, that is fill style and stroke style. These are the two types of style which we will be using for the purpose of drawing something in your canvas. Now, shadow color will be returning the color to use for the shadow. Shadow blur is used to return the blur levels for shadows. Shadow offset X and offset Y will be specifying the horizontal and vertical distance for the purpose of drawing. So these are nothing but your properties which are a part of a canvas. And now we will be moving towards drawing something into a HTML. Now we'll move first for creating a very wonderful application. With the help of this, we will be drawing one small what we call as a fill style. We will be using this fill style for the purpose of drawing a rectangle. Now, for the purpose, I will be moving for creating a new, and into this I will be drawing, copying this skeleton. I think this is open to everybody. Okay, so I'm saving this. I will say canvas rectangle. So I will be using this rectangle.html. So we will be drawing HTML rectangle in a canvas. So in this example, first is most important that we need to specify a canvas. So canvas ID is most important. So I will be giving a unique name, that is my canvas.
आप आपका कुछ भी नाम देख सकते हैं। विड्थ, विड्थ विल बी सेइंग दैट इट इज 400 एंड हाइट HEIGHT, सो हाइट इज इक्वल टू विल से हैज 300 एंड आई नीड टू क्लोज दिस कैनवास, सो दैट्स इट, दिस इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग। अभी मुझे इसको रेफर करना है टाइटल में, यहाँ पर बोलता हूँ कैनवास डेमो, बस इतना ही बोल देता हूँ। और इसके हेड पार्ट में ही मैं एक स्टाइल शीट लिखता हूँ, सो आई विल बी राइटिंग अ स्टाइल शीट ओवर हियर एंड दैट विल बी हेल्पिंग अस टू ड्रॉ समथिंग। सो स्क्रिप्ट लैंग्वेज भी लिख सकते हैं, लैंग्वेज इज इक्वल टू जावा स्क्रिप्ट, या फिर आप और एक लिख सकते हैं, जैसे जैसे मैंने बोला है कि टाइप इज इक्वल टू टेक्स्ट स्लैश जावा स्क्रिप्ट, आपकी मर्जी आपको क्या यूज करना है। ओके, सो यू कैन यूज दिस। नाउ मैं यहाँ पर ये इसको कॉपी कर देता हूँ एंड आई एम पुटिंग ओवर हियर एंड आई एम पुटिंग टू फॉरवर्ड स्लैश। नाउ व्हाट एवर थिंग्स यू आर राइटिंग इन टू दिस स्क्रिप्ट दैट विल बी कमेंटेड विद हेल्प ऑफ दिस, दैट इज बेसिकली व्हाट वी डू इन सी प्रोग्रामिंग और जावा प्रोग्रामिंग। तो हमने जावा स्क्रिप्ट के अंदर जो भी लिखेंगे तो उसको कमेंट देने के लिए हम ऐसा यूज कर सकते हैं। तो लैंग्वेज आप यूज कर सकते हैं जावा स्क्रिप्ट, और यू कैन यूज टाइप इज इक्वल टू टेक्स्ट स्लैश जावा स्क्रिप्ट, चॉइस इज योर्स, विच एवर यू, आपको जो पसंद है वो आप उसके अंदर यूज कर सकते हैं। नाउ सबसे इंपॉर्टेंट, जैसे मैंने बोल दिया कि सबसे पहले जब भी हम यूज करेंगे हमें रेफर करना पड़ेगा कि हमारा कैनवास का नाम क्या है। तो ये उसका नाम है, सो कैनवास आई विल बी क्रिएटिंग, दिस इज कैनवास, दिस इज द नेम ऑफ दिस वेरिएबल एंड हियर विल बी यूजिंग डॉक्यूमेंट डॉट गेट, डॉक्यूमेंट डॉट गेट एलिमेंट बाय आई डी, और ये केस सेंसिटिव है, इसका नाम ऐसा ही रहेगा एंड आई विल बी पेस्टिंग हो रही है। ओके, तो मैं ये कमेंट निकाल देता हूँ फिलहाल। ओके, स्क्रिप्ट हमने क्लोज कर दी एंड पुटिंग अ सेमी कोलन एट द एंड, सो दिस इज मोस्ट इम्पोर्टेंट। ओके, नाउ वेरिएबल कंटेक्स्ट CONTEXT, आप ऐसे भी यूज कर सकते हैं, शॉर्टकट में CTX भी लिख सकते हैं। नाउ कैनवास डॉट गेट कंटेक्स्ट, गेट कंटेक्स्ट विल बी हेल्पिंग अस टू गेट दिस वन, सो इट इज 2D। हियर ऑल्सो यू कैन गिव इट इन सिंगल कोट माय कैनवास, ध्यान में रखना ये नाम यहाँ से ही कॉपी करके डाल दो, तो थोड़ा केस सेंसिटिव अगर होगा तो ये रेफर नहीं करेंगे। ओके, नाउ हियर आई वांट टू ड्रॉ अ रेक्टेंगल, सो फॉर दैट पर्पस व्हाट आई विल बी यूजिंग दिस कंटेक्स्ट, सो ये थोड़ा बड़ा नाम हो रहा है तो मैं CTX में शॉर्टकट कर देता हूँ। सो CTX डॉट फिल स्टाइल इज इक्वल टू, मैं यहाँ पर मुझे ऑरेंज कलर देना है तो मैं बोलता हूँ ORANG, तो ऑरेंज कलर में यहाँ पर देता हूँ, तो फिल स्टाइल ऑरेंज, आई एम गिविंग अ सेमी कोलन ओवर हियर, नेक्स्ट लाइन CTX डॉट फिल रेक्टेंगल, तो दिस इज अ फंक्शन फॉर द पर्पज ऑफ रेक्टेंगल एंड हियर आई विल बी गिविंग सम पैरामीटर, तो मैं यहाँ पर शॉर्ट में लिख देता हूँ, ये कुछ व्हाट यू कॉल एज एक्स एंड वाई कोऑर्डिनेट्स है, तो 0, 0, 150, 80, ऐसे मैं यहाँ पर बोल देता हूँ, आई एम पुटिंग अ सेमी कोलन ओवर हियर एंड दैट्स इट, आई एम सेविंग इट एंड आई एम रनिंग दिस वन ऑन क्रोम। व्हाट इज इट, वन सेकेंड, समथिंग वेंट रॉन्ग, हेड कैनवास CAN कैनवास विथ हाइट एंड दैट्स इट, ओके कैनवास इज देयर एंड फिल रेक्टेंगल विथ ऑरेंज, ना भी अब हम रेड कलर बोलेंगे।
कैनवास तो दिखाई दे रहा है फिलहाल। ओके कैनवास तो दिखाई दे रहा हमें, तो वी विल बी रेफरिंग दिस माय कैनवास। ओके नाम उसका अलग था, अभी आ जाएंगे। ओके सो फिल स्टाइल्स दिस कैनवास माय, नाम लिखा बड़ा बड़ा गाना ये सब काम। तो वी रिमूव दिस वन एंड नाउ वी विल बी यूजिंग कॉन्टेक्स्ट डॉट फिल स्टाइल इज इक्वल टू डबल कोट के अंदर साइन कलर एंड देन कॉन्टेक्स्ट कॉन्टेक्स्ट डॉट फिल रेक्ट and into this will be given 0 comma 0 comma 150 comma 80 and I'm giving a semicolon over. We'll check it. Now see this rectangle will be displayed. Now what is exactly these four parameters are most important. That is, see this you open your paint. मेरे ख्याल से सबको पता होगा paint में जब भी हम open करते हैं तो इन पेंट यू विल फाइंड दिस कोऑर्डिनेट्स आर ऑलवेज बीन स्पेसिफाइड। तो हमें वहां पर समझ में आता है कि देखो ये मेरा पेंट है और एट द बॉटम देखो लेफ्ट हैंड साइड में ये जो कॉर्नर है जो मैंने यहाँ पर कर्सर लेके गया तो दिस इज एग्जैक्टली द लोकेशन वेयर। नाउ दिस होल स्क्रीन इज ऑफ 860 बाय 682 पिक्सल की। मैं कर्सर यहाँ पर देखो लेफ्ट डॉट में लेके जा रहा हूँ, तो मैं थोड़ा सा इसको कलर देता हूँ तो आपको समझ में आएगा। सॉरी मैं पेंट लेता हूँ पेंट I'm making red color. So here, this pane I am drawing. So ये last last में जो जा रहा है, देखो first location में जा रहा है. तो see the at the bottom you see the coordinates are being specified. तो जैसे मैं cursor घूम रहा, x and y coordinates are there. तो exactly what is this location? This is 327 comma 181 at the bottom. See at the left hand side, this one, this part. You observe this. So where whenever exactly the location will be there, it will be giving me the x and y coordinates. So at the left top position it is 0 by 0 see this 0 by 0 means top left will be 0 by 0 and bottom right will be this x and y coordinate. So see whenever we are drawing something like this, so we want to draw this line. When we want to draw this line, see this part is a starting point. We'll specify it as an x1, we specify it as x1 y1
X1 Y1, ये उसके एग्जैक्ट लोकेशन, ये वाला, ओके, तो दिस इज एग्जैक्ट लोकेशन वेयर दिस विल बी, सो इट इज 117.84, दिस इज कॉल्ड एज X1 Y1, एंड द एंड पॉइंट इज नथिंग बट योर X2 Y2, इट इज नथिंग बट योर X2, Y2, एंड वेन एवर यू आर ड्रॉइंग एनी रेक्टेंगल, सी दिस, वेन एवर यू आर ड्रॉइंग सम रेक्टेंगल लाइक दिस, सो द टॉप पोर्शन विल बी इट्स X1 Y1 X1 Y1, एंड द बॉटम ये वाला सेक्शन कौन सा, ये वाला, ये वाला, दिस इज नथिंग बट योर X2 Y2, इज इट क्लियर टू एवरीबडी, वॉट इज X1 X2, वॉट इज Y1 Y2, एंड हाउ दिस विल बी यूज इन योर रियल लाइफ एप्लीकेशन, ओके। तो मुझे ऐसा ही ड्रॉ करना है, तो मैं यहाँ के कोऑर्डिनेट्स लेता हूँ, देखो मैंने यहाँ पर अभी क्लिक कर दिया है, एंड यू सी एट द बॉटम इट इज 138, तो मैं वही नाम को स्पेसिफाई करते हैं, इट इज 138.171, दिस इज नथिंग बट योर X1 Y1, व्हाट इज इट, 139, सो इट इज 139.177, ये उसके एक्स एंड वाई लोकेशन है स्टार्ट की, यहाँ, ओके। एंड वट इज दिस वन X2 Y2, तो मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ, एंड इट इज नथिंग बट 2521 एंड 389, दिस इज नथिंग बट X2 Y2, मैं तो ये भी यहाँ पर लिख देता हूँ, और वही कोऑर्डिनेट्स हम वहाँ पर यूज करेंगे, तो क्या था, इट इज 521.389, ओके। और हमारी साइज कितनी है स्क्रीन की, इट इज 840 by 882, 640 by 682, ये उसकी कैनवास की साइज है हमारे, अगर हम यहाँ पर ऐसे हमें देखना है, तो हम क्या करेंगे, अभी यहाँ पर जाएंगे हमारे कोड में, और इसकी कैनवास की विड्थ एंड हाइट को चेंज करें, सो विड्थ कितनी चाहिए हमें, इट शुड बी 640 विड्थ, हाइट कितनी चाहिए हमें, हाइट चाहिए हमें 682, और हमें एक्स एंड वाई कोऑर्डिनेट्स कैसे चाहिए, जैसे यहाँ पर मैंने बोला 0 0 से, तो हम अभी यहाँ पर डाल देंगे, सो व्हाट इज दिस वन, दिस इज नथिंग बट X1 Y1 X1 Y1 कॉमा X2 Y2, ओके। तो ये एक्चुअली होता है, ये हम इसको कमेंट में डाल देंगे, तो आपको समझ में आएंगे ये उसका एग्जैक्ट व्हाट वी कॉल्ड एज पैरामीटर्स है, तो मैं ये कॉपी कर देता हूँ, और ये यहाँ पर हम एग्जैक्ट वैल्यूज डालेंगे इसके, तो व्हाट इज X1, X1 इज 138.171, सो X1 138, Y1 177, एंड व्हाट इज थर्ड पैरामीटर, इट इज X2, इट इज 521, and what is fourth parameter Y2, it is 389, and what you have to do is that we need to fill a color, and which color you want to fill with cyan color, so aapko jo color chahiye wo aapne fill style se use karna hai, to main isko save kar deta hu, and I am moving for running this on your browser, see the changes will be happening, and you see the exact rectangle will be specified, to main thoda sa iska width bhi badhata hu, to aapko clear samajh mein aayega, width main isko 800 kar deta hu, so now it will be very much clear in front of you, so this is X1 Y1, this is X2 Y2, and I have given this color to this using a cyan, and what is this function, the function is fill style, is it clear to everybody for what purpose fill style is used, agar aapne ye nahi diya to ye rectangle draw karega apna output dikhai nahi denga, आउटपुट दिखाई देगा, कलर ही पता नहीं, ब्लैक बैकग्राउंड ब्लैक कलर आ जाएंगे, तो उतना सेक्शन उसने लिया, रेक्टेंगल उसने ड्रॉ किया, और उसको कौन सा कलर देना वही उसको पता नहीं, तो ये हेल्प करेगा आपको कलर देने के लिए, ओके, इज इट क्लियर टू एवरीबॉडी, यस और नो, फॉर व्हाट पर्पस वी आर यूजिंग दिस फिल स्टाइल, यस और नो, ओके। और एक जो मैंने एग्जांपल में देखा था, देखो यहाँ पर मैंने जो एग्जांपल बताया था, दिस वाज अ फिल स्टाइल, ओके, ये क्यों यूज करते, ये हमें कलर देने के लिए, ना आप बोलेंगे सर ये क्या स्ट्रोक स्टाइल क्या है, स्ट्रोक स्टाइल, तो मैं एक नाम कॉपी कर देता हूँ, और हम यहाँ पर आ जाएंगे, सॉरी यही यहाँ पर यूज करेंगे आपके एग्जाम्पल में, तो स्ट्रोक स्टाइल, तो मैं यहाँ पर इसको कमेंट देता हूँ, सॉरी कमेंट देता हूँ उसको, एंड आई एम सेइंग कॉन्टेक्स्ट डॉट स्ट्रोक स्टाइल इज इक्वल टू, और हम यहाँ पर कलर देंगे उसको पर्पल, और देखेंगे क्या होता है, ओके, सो स्ट्रोक स्टाइल देंगे, एंड हम ये उस रेक्टेंगल को कलर दे देंगे, ओके, नाउ इसको सेव करेंगे, एंड हम आउटपुट विंडो में देखेंगे, नथिंग विल हैपन, नथिंग विल हैपन, ये कहाँ पर यूज करना है हम इसके बाद में बात करेंगे,
So for the purpose of displaying, you want to use the color, you have to use a function called as a fill style. Then only the colors will be applied to your pen of your canvas, and that will be helping us to draw anything on this screen. ओके, सो ये एक फंक्शन मैंने बताया था, फिल रेक्टेंगल, इस तरीके के बहुत सारे फंक्शंस हैं, रेडीमेड फंक्शंस हमें यूज करने पड़ेंगे, एंड दीज आर ऑल फ्रॉम स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज कॉल्ड एज जावास्क्रिप्ट। ओके, सो यू कैन यूज जावास्क्रिप्ट फॉर द पर्पस ऑफ एग्जीक्यूटिंग। ओके, अभी हम इसको कट कर देते हैं और हम यही आउटपुट यहाँ पर देखेंगे, ये क्यों नहीं एग्जीक्यूट हुआ। ओके, सो इट्स ग्रीन। नहीं हो रहा, ट्राई करने में क्या यार। ओके, अब नहीं हो रहा तो हम इसको कट करके बॉडी में डाल देंगे। चलो, क्या हो रहा है, क्या फर्क यहाँ पर आ रहा है, कोई प्रॉब्लम। ओके, सो देयर माइट बी सम चेंजेस, बट वी नीड टू ट्राई दिस, दैट स्क्रिप्ट शुड बी रिटन एज एंड व्हेन रिक्वायर्ड, एंड इट विल बी यूज फॉर द पर्पज ऑफ ड्रॉइंग समथिंग। नाउ विल मूव फॉर दिस अनदर पार्ट, दैट इज व्हाट इज क्रिएटिंग लीनियर ग्रेडियंट। बिफोर दैट वी विल बी गोइंग इनटू डिटेल अबाउट how to draw a line into this one. Okay, so these are the functions that is used for the purpose of drawing line into your what do you call it, as into a canvas. These are the functions for the purpose of drawing rectangle, among which we have used that is fill rectangle. You can use rectangle, fill rectangle, stroke rectangle. Okay, so stroke rectangle हम अभी यहाँ पर use करेंगे। वन सेकेंड, ये फंक्शन में लेता हूँ स्ट्रोक रेक्टेंगल। तो स्ट्रोक और विल बी ओनली स्पेसिफाइंग द बॉर्डर्स, इट विल नॉट गिव एन कलर फॉर दैट, तो ध्यान में रखना है। तो स्ट्रोक विल बी ओनली स्पेसिफाइंग द बॉर्डर, एंड फिल विल बी हेल्पिंग अस टू फिल द कलर्स और फिल द कलर्स विद टू दैट। फिल रखते हैं, रेक्टेंगल विल बी फिल, एंड फिल सो हियर इट विल बी ओनली स्पेसिफाइंग द बॉर्डर, दैट्स इट। सो दीज आर द टू बेसिक डिफरेंस बिटवीन फिल रेक्टेंगल एंड स्ट्रोक रेक्ट। ओके, फिल रेक्ट, स्ट्रोक रेक्ट। फिल रेक्ट विल बी फिलिंग अ कलर विच इज बीन स्पेसिफाइड विद बाय अ फिल स्टाइल, and stroke rect will be specifying the rectangle. Now you want to give some color, so you can use this, that is fill stroke stroke with red color. ओके, सो दिस स्ट्रोक स्टाइल विल बी गिविंग अ रेड कलर लाइक दिस, सी दिस हियर। सो if you want to use this, use stroke. So stroke is for the purpose of using, give for the purpose of displaying a border, whereas fill style will be giving a color within that body or within that border. So ye contrast hai, to agar aapne ye use kar diya to aapko ye effect nahi aayega. To ye yahan pe agar maine isko comment kar diya, aur agar aapko stroke dena hai, you have to use stroke rectangle.
अगर आपको फिल करना है तो यू हैव टू यूज अ फंक्शन कॉल्ड एज अ फिल रेक्टेंगल. सो इज इट क्लियर टू एवरीबडी? तो अगर आपको फिल करना है तो यू हैव टू यूज फिल रेक्टेंगल. ओके, सो स्ट्रोक नहीं यूज करना. पुट अ कमेंट, पुट लाइक दिस. सो कलर विल बी गिवन साइन कलर टू दिस विद हेल्प ऑफ फिल रेक्टेंगल. सो दिस विल बी द आउटपुट लाइक दिस. सो सी द आउटपुट विल बी लाइक दिस. एंड इफ यू डोंट वॉन्ट दिस कलर बिकॉज हियर देयर इज नो बॉर्डर स्पेसिफाइंग की उसकी क्या, देखो मैंने जूम करके देखा कि वो बॉर्डर नहीं दिखा दे रहा हमें, यहाँ पर कुछ बॉर्डर्स नहीं आ रहे, कुछ ही बॉर्डर नहीं दिखा. मुझे ये बॉर्डर चाहिए, फॉर दैट पर्पस वी विल बी यूजिंग अ फंक्शन कॉल्ड एज स्ट्रोक. और ये अभी फिल नहीं करना है, अभी यहाँ पर इसको हम कमेंट डाल देंगे तो स्ट्रोक आ जाएगा, स्ट्रोक स्टाइल रेड. ये हम यूज नहीं करेंगे रेक्टेंगल, तो हमें कौन सा यूज करना पड़ेगा? फॉर दैट पर्पस स्ट्रोक जो दिया है कलर हमने रेड, वही स्ट्रोक दिखाने के लिए, दैट इज स्ट्रोक रेड. तो यहाँ पर मेरे ख्याल से ये ग्रीन थोड़ा कर देता हूँ, मैं इसको बोलता हूँ लाइट ग्रे, लाइट ग्रे. और हम यहाँ पर इसको रन कर देते हैं, रिफ्रेश. तो सी स्ट्रोक हमें दिखाई देगा, स्ट्रोक विल बी स्पेसिफाइंग द बॉर्डर. ओके, तो दिस इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन स्ट्रोक एंड फिल इन योर डॉक्यूमेंट. एंड दिस आर द टू फंक्शन, दैट इज फिल स्टाइल एंड स्ट्रोक स्टाइल. Is it clear to everybody, these two functions? Yes or no? Yes Yes, or no? sir. Okay. Now we'll move for the purpose of drawing for a small line into your canvas. So directly we'll be moving. I'm copying this and we'll moving for a new code. I'm removing this one. Canvas हम रखेंगे, no problem. ये दो छोड़ के बाकी सबको रिमूव करेंगे. Okay. तो हम इसको सेव कर देते हैं और आई एम गिविंग नेम कॉल एज अ लाइन डॉट एस टी एम एल. ध्यान में रखना है ये कंपलसरी है कैनवास डेमो, ये कंपलसरी है कैनवास. उसको हमें अगर कुछ दिखाना है तो बैकग्राउंड कलर तो वो दिखा दो, और हमें इसको स्क्रिप्टिंग से रेफर करना है. और स्क्रिप्टिंग से जब भी रेफर करेंगे तो दो वेरिएबल्स हमें चाहिए, एक चाहिए कैनवास, दूसरा चाहिए कंटेक्स्ट. कैनवास विल बी यूजिंग द फंक्शन कॉल्ड एज डॉक्यूमेंट डॉट गेट एलिमेंट बाय आईडी, एंड दैट आईडी ऑफ योर कैनवास will be referred into this in with single code. अब ये object हम use करेंगे for the purpose of drawing something, and for that purpose we need to make it some context ready. So get context will be making it ready for doing two dimensional diagrams. So canvas dot get context will be converting this canvas into a what you call as updatable platform, and the object which will be ready for you to do that operation will be the context. Now here you can take the help of this and you can do anything whatever you want to use. So context, context. This is the name of the function. Now I will be using functions for this. So context dot get. So I need to draw into this. तो मैं अभी मुझे यहाँ पर करना है draw. तो मैं यहाँ पर एक नया विंडो दिखाता हूँ कि कैसे हम बनाएंगे उसको. Don't save. तो आई विल बी ड्रॉइंग अ लाइन लाइक दिस फ्रॉम दिस लोकेशन टू दिस लोकेशन. तो मुझे यहाँ से यहाँ तक चाहिए. ओके, तो फॉर दैट पर्पज आई नीड टू नो टू थिंग्स. तो मुझे दो चीजें पता होना चाहिए, पता होना बहुत जरूरी है, दैट इज x1, y1, यानी ये कास्ट किस लोकेशन से है, और लास्ट में मुझे पता होना चाहिए कि वट इज x2 एंड y2, वट इज x2 एंड y2. ये दो अगर मुझे पता होंगे तभी मैं यहाँ पे ड्रॉ कर सकता हूँ. तो मैं क्या करता हूँ, मेरा कर्सर यहाँ पर लेके जाता हूँ, और नीचे जो पिक्सल्स दिए हैं वो पिक्सल्स को मैं यहाँ जो दिखे लेफ्ट हैंड साइड से वो मुझे दिखाएंगे. सो मैं कर्सर लेके जा रहा और मैं नोट डाउन कर रहा हूँ कि उसके एक्सेस क्या है. सो इट इज नथिंग बट 78, दैट इज x1, एंड 71 इज y1. और मैं बॉटम में आता हूँ तो इसके कोऑर्डिनेट्स लेता हूँ. सो इट इज सॉरी कर्सर लेके जा रहा हूँ यहाँ पर देखो. हाँ इट इज 5 29 कॉमा 385. और यही चीजें, यही इस तरीके की लाइन हमें ड्रॉ करना है. सो वील गो इन टू दिस एंड नाउ वी हैव टू यूज सम फंक्शन फॉर दिस. सो कंटेक्स्ट डॉट बिगिन पाथ, BEGIN बिगिन पाथ, ये फंक्शन ऐसा ही लिखना पड़ता है. सो बिगिन पाथ मतलब क्या, आपका कर्सर अभी चालू हो गया, कंटेक्स्ट का कर्सर चालू. नाउ कंटेक्स्ट थोड़ा नाम थोड़ा बड़ा हो रहा है तो मैं इसको शॉर्टकट करता हूँ, CTX ऐसा देता हूँ. सो मुझे थोड़ा लिखने में शॉर्ट हो जाएगा. सो CTX, सो CTX डॉट, अभी मुझे चालू करने का से, तो मूव टू, दिस इज द नेम ऑफ फंक्शन. सो मूव टू
एंड देन आई हैव टू गिव दिस वेरिएबल्स। तो कौन सा देना है, तो ये हम बोलेंगे यहाँ पर मूव टू, जैसे मैंने यहाँ पर बोला था एक्स वन वाई वन, एंड व्हाट इज एक्स वन वाई वन, तो हम यहाँ पर देखेंगे एक्स वन की वैल्यू थी 78 एंड वाई वन की वैल्यू थी 71। ओके दिस इज नथिंग बट मूव टू। ओके एंड यहाँ से कहाँ तक आपको लाइन चाहिए, सो इट इज सी टी एक्स, दैट इज कॉन्टेक्स्ट। तो अभी आपका कर्सर उस सिचुएशन में गया है एंड नाउ विल बी सेन लाइन टू, सो दिस इज द नेम ऑफ फंक्शन, कहाँ से कहाँ तक आपको जाना है। सो दिस इज मूव टू, विल बी मूविंग अ कर्सर एट दिस पोजिशन, और वहां से वो ड्रैग करेगा ऐसा ड्रॉ करने के लिए ऐसा, तो कहाँ तक जाना है, यहाँ तक जाना है। सो उसका लोकेशन, तो एक्स टू वाई टू विल बी द पैरामीटर्स नीडेड टू बी प्रोवाइडेड टू लाइन टू, और वह हमने बोले 529,385, ये जैसे यहाँ पर हमने बोला वही चाहिए। ओके एंड नाउ विल बी सेइंग दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, दैट इज सी टी एक्स डॉट स्ट्रोक, तभी जाके आपको ये दिखाई देंगे, एंड अदरवाइज इट विल बी नॉट विजिबल फॉर यू। सो नाउ आई एम सेविंग दिस फाइल एंड आई हैव रिटन दिस कोड इनटू स्क्रिप्ट एंड आई हैव रेफर दिस विद हेल्प ऑफ कैनवस, दैट इज अ फंक्शन दैट इज गेट एलिमेंट बाय आईडी, यानी हमने कैनवस में जो आईडी दिया है उसको हमने रेफर किया है। कैनवस की विड्थ 800, हाइट है 625, और कैनवस को हमने बैकग्राउंड कलर थोड़ा सा अलग दिया, दैट इज लाइट ग्रे कलर। ओके और बॉडी को भी आपको अगर अलग कलर देना है तो यू कैन गिव सम डिफरेंट कलर टू योर बॉडी ऑल्सो, तो आई एम गिविंग सम कलर टू बॉडी ऑल्सो, तो स्टाइल इज गुड बैकग्राउंड कलर, और हम यहाँ पर बॉडी को कलर देंगे ऑरेंज, तो दिखने में थोड़ा सा डार्क दिखेगा, नो प्रॉब्लम। ओके नाउ आई एम रनिंग दिस ऑन माई क्रोम, सो सी द होल फॉर्म विल बी लाइक दिस, और उसका ये कैनवास वाला पोर्शन को हमने लाइट ग्रे कलर दिया एंड द लाइन विल बी विजिबल फॉर मी इन टू दिस सिचुएशन। ओके अगर मैंने ये नहीं लिखा स्ट्रोक तो ये मेरा कोड कुछ ही नहीं दिखाएगा, क्योंकि आपने क्या किया है लोकेशन को यहाँ से यहाँ तक, पर करना क्या है, करना क्या है आपको, तो लाइन ड्रॉ करनी है। सो स्ट्रोक विल बी ड्रॉइंग अ लाइन फ्रॉम दिस लोकेशन टू दिस लोकेशन, अगर आपने ये भी नहीं लिखा बिगिन पाथ तभी भी वो रन हो रहा है, बट इट इज अ गुड हैबिट दैट यू शुड स्पेसिफाई दैट वी आर राइटिंग वी वॉन्ट टू ड्रॉ समथिंग, सो दिस फंक्शन विल बी मेकिंग अस रेडी। अभी यहाँ पर वो क्रोम है इसलिए इसके वजह से वो आउटपुट आपको दिखाई दे रहा है, अगर आपका ब्राउजर चेंज हो गया तो ये ड्रॉ ही नहीं कर सकता कुछ सिचुएशन में। सो क्रोम इज मोर एफिशिएंट, तो ऐसे कुछ छोटी सी गलती हमसे हुई तो एक्सेप्ट करेगा, बट इट इज ऑलवेज एन हैबिट दैट वेन एवर यू वॉन्ट टू ड्रॉ समथिंग विद पेन इन अ फॉर्म ऑफ लाइन यू हैव टू यूज बिगिन पाथ, सो दिस विल बी अ बिगिनिंग ऑफ योर पाथ। मूव टू यानी कहाँ से चालू करना है, मूव टू का मतलब है स्टार्टिंग पॉइंट, लाइन टू मतलब कहाँ तक, स्टार्टिंग टू दिस इज सोर्स लोकेशन एक्स वन वाई वन कोऑर्डिनेट एंड दिस इज डेस्टिनेशन लोकेशन कोऑर्डिनेट्स एक्स टू वाई टू, एंड वो करना क्या है वहां से वहां तक स्ट्रोक्स मतलब लाइन ड्रॉ करनी है। तो दिस आर द बेसिक फोर फंक्शंस फॉर द पर्पस ऑफ ड्रॉइंग अ लाइन, इज इट क्लियर टू एवरीबॉडी, यस और नो? यस सर, यस ओके नाउ आई एम एक्सपेक्टिंग दैट यू शुड ड्रॉ सम एग्जांपल्स। ओके तो बेस्ड ऑन दिस वी विल बी डोंट से, सो आई वांट टू ड्रॉ लाइक दिस, सो वन एग्जांपल आई वांट टू स्पेसिफाई कि मुझे यहां से यहां तक एक लाइन ड्रॉ करनी है, ध्यान में रखो मुझे और एक लाइन यहाँ से वही लोकेशन से सो ऐसी एक ड्रॉ करनी, आए ध्यान में? ओके दो लाइन ऐसे मुझे ड्रॉ करना है, सो व्हाट आई रिक्वायर्ड इज दैट मुझे चाहिए इसके कोऑर्डिनेट्स, एंड व्हाट इज दिस कोऑर्डिनेट्स, तो मैं यहाँ पर स्ट्रोक देखता हूँ, ये सॉरी यहाँ पर देखता हूँ, इट इज देखो मैं कर्सर लेके गया तो मुझे वो कोऑर्डिनेट्स मिल जाएंगे, सो इट इज 84,81, एंड फर्स्ट जो मुझे ड्रॉ करना है तो यहाँ तक है, तो यहाँ के कोऑर्डिनेट से इट इज 559 एंड वाई इज 78, और मुझे सेकेंड लाइन का भी स्टार्टिंग पॉइंट वही है दैट इज 84/81, एंड बॉटम में देखता हूँ कि मुझे यहाँ पर ड्रॉ करना है तो इट इज 542 एंड एक्स टू इज 363। अभी हम ड्रॉ करेंगे वही चीजों को, तो हम क्या करेंगे मूव टू फ्रॉम दिस टू दिस, सो हमने कोऑर्डिनेट्स आइडेंटिफाई किए थे 84 से लेकर 84/81 हमारी ये स्टार्टिंग पॉइंट है, और वहां से हमें जाना है कहाँ तक,
559 कॉमा 78। ओके, ये क्या करना है, लाइन को ड्रॉ करना है मुझे, और एक लाइन ड्रॉ करनी है। कौन सी लाइन ड्रॉ करनी है, मैं फिर से इसको कॉपी कर रहा हूँ, यहाँ पर पेस्ट कर रहा हूँ, मुझे और एक लाइन ड्रॉ करनी है, यहाँ से करना है, पर इसके अलग लोकेशन पे जाना है। सो इट इज 542 एंड वाई कोऑर्डिनेट्स विल बी 363, 363। ओके, सो नाउ दिस माई कोऑर्डिनेट। सो सी, आई हैव यूज दिस ओनली वंस एंड आई हैव स्पेसिफाइड दैट आई हैव टू स्टार्ट फ्रॉम दिस एंड एंड एट दिस, दैट्स फर्स्ट लाइन विल बी डिस्प्लेड। नाउ सेकेंड लाइन आई वॉन्ट टू ड्रॉ, सो आई एम स्पेसिफाइंग टू कर्सर कहाँ से चालू करना है, कहाँ तक जाना है, और हमें ये लाइन ड्रॉ करनी है। तो मैंने इसको सेव कर दिया एंड आई एम सीइंग दिस आउटपुट इन टू द विंडो। सो राइट क्लिक एंड रन इन टू क्रोम। तो इज इट विजिबल टू एवरीबडी, जो हमने बोला था उसी को ही हमने ड्रॉ करके दिखाया, यस और नो? यस सर, यस, यस सर, ओके। होमवर्क फॉर यू ऑल, होमवर्क फॉर यू ऑल। तो और एक ऐसा ही मुझे चाहिए, सॉरी मैं इसको, तो आई वॉन्ट टू ड्रॉ लाइन्स लाइक दिस। तो हमें पहले ये लाइन से करना है आपको, ये पूरा नॉट रेक्टेंगल, यूज पेन लाइन एंड सेंटर में से उसको चार सेक्शन में डिवाइड करो। दिस इज होमवर्क फॉर यू ऑल। यस यस, कैन यू ड्रॉ दिस वन फॉर मी? यस सर, ओके, ओ अगर ये आपको आ गया तो लाइन खत्म हो गई आपकी आज की, आज। इज इट क्लियर टू एवरीबडी? यस सर, यस सर नो? दिस इज होमवर्क फॉर यू दैट यू हैव टू ड्रॉ अ यस सर, बॉक्स विद द हेल्प ऑफ योर रेक्टेंगल। और आप रेक्टेंगल को यूज करके भी ये लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, आपकी चॉइस है आपको कैसे करना है। बट ये ध्यान में रखना है कि पिक्सल्स अगर आपको लेना है तो ओपन इट इन द, ये जैसा पेंट में मैंने ओपन किया, और हम जैसे कोऑर्डिनेट्स को यहाँ से ले सकते हैं कि इट बिकम्स वेरी सिंपल फॉर यू। तो आपको एग्जैक्ट समझ में आएंगे आपको ड्रॉ क्या करना है, उस हिसाब से आप उसके कोऑर्डिनेट्स वो एक्स वन वाई वन को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इज इट क्लियर टू एवरीबडी नाउ? शैल वी स्टॉप फॉर टुडेज लेक्चर? बिफोर दैट आई वॉन्ट टू टेक योर यस अटेंडेंस सर, ऑनलाइन। ओके, आपको कुछ, किसको कुछ डाउट्स होगा तो यू कैन स्पीक एट मी, यू कैन स्पीक विद मी नाउ। सबको समझ में आया, यस और नो? सबको, आई वॉन्ट यू रिप्लाई फ्रॉम एवरीबडी। यस सर, यस सर, बाकी यस सर, लाइन सबको समझ में यस है? सर, हमने आज हम कैनवास चालू कर दिया और हमने आज लाइन को चालू कर दिया, एक लाइन पूरा जो चार फंक्शंस थे ये पूरे हमने आज किया समझ के लिए, ये चार फंक्शंस हम किस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं। तो वही हमने यहाँ पर दिया कुछ लाइन के स्टाइल से, तो हमें जितना हो सके उतना फास्ट में जाएंगे, इतना कैनवस में ज्यादा डिटेल सिखाने की जरूरत नहीं ऐसा बोला है यूनिवर्सिटी ने, बट स्टिल हमें जाना बहुत जरूरी है बहुत डिटेल में, तभी जाके हमें आपको सब कुछ समझ में आएगा कि हमारा स्पीड ज्यादा फास्ट है कि स्लो है, कि ठीक चल रहा है हमारा, कि फास्ट जा रहे ठीक हैं है हम, सर, ठीक है, ठीक, ठीक है ना? स्लो नहीं ना, ज्यादा स्लो नहीं ना? नहीं नहीं सर, सर, सर ओके। सो विल कंटिन्यू इन टुमारोज लेक्चर विद रेक्टेंगल, सर्कल विल बी कंप्लीटेड टुमारो इटसेल्फ। सो द कैनवस विल बी एट द मोस्ट वी विल बी ट्राइंग टू कंप्लीट इन 2 डेज, टुमारो और डे आफ्टर टुमारो द कैनवस विल बी ओपन। ओके, सो टिल देन टेक केयर एंड विल मीट टुमारो विद